सर्दियाँ आते ही सर्दी और जुकाम हमें जकड़ लेता है, हमें पकड़ लेता है। तो इसका इलाज हम घर पे कैसे कर सकते हैं, चलिए जानते हैं। ठंड के मौसम में बच्चों को सर्दियों से बचाने वाला तेल बनाना सिखाने जा रही हूँ, वो भी फटाफट बना देती हूँ बिना किसी एक्स्ट्रा बातों के। तो देखिए इसके लिए क्या करना है। मैंने यहाँ पे चढ़ा दिया एक छोटा सा पैन और जिसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल। सरसों का तेल जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें यहाँ पे ऐड करेंगे अजवाइन और साथ ही में हम इसमें डालेंगे मेथी दाना। गैस बहुत ज़्यादा गर्म हो गई थी तो मैंने थोड़ी सी गैस बंद कर दी है और अब हम इसमें यहाँ पे डाल देंगे इसमें मेथी के दाने और अच्छा सा गरम तेल एकदम रेडी करेंगे। यहाँ पे अजवाइन और मेथी दो चीज़ें मैंने यहाँ पे डाली हैं और बढ़िया इसमें तेल रेडी कर लिया है। इनको अच्छे से पका लेना है हमें ताकि दोनों आपस में इन्फ्यूज़ हो जाए तेल के साथ में और इनके गुण उसमें आ जाए। अब हम इसे छान लेंगे। छानने के बाद ये हमारा गरम तेल बन करके बिल्कुल रेडी है, जिसकी तासीर बहुत गरम है। अभी तो ये गरम है ही, साथ में इसकी तासीर बहुत गरम है। अगर इसे हम अच्छे से बॉडी में मलें तो हम ठंड से बच सकते हैं, बच्चों को बचा सकते हैं। तो इसको कहाँ कहाँ मलना है, तो इसको हमें मलना है छाती में, सीने में अच्छे से लगाइए, पीठ पे लगाइए, तलवों में लगाइए और अच्छे से बच्चे को ढक करके आप सुला दीजिए। सर्दी का नामो निशान मिट जाएगा।